हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल। ब्लॉसम केमिस्ट्री क्लासेस अगेन वेलकम्स यू। दिस इज शिवानी मिश्रा एंड टुडे वी विल प्रिपेयर सल्फ्यूरिक एसिड, जिसे हम ऑयल ऑफ विट्रियोल भी कहते हैं। हाइड्रोजन सल्फेट इसका नाम। फॉर्मूला इज H2SO4। आई एम रिपीटिंग, H2SO4 इज सल्फ्यूरिक एसिड। सो it is a very important industrial chemical. it is also a mineral acid. colorless hota hai, odorless, koi color nahi hota hai, koi tarah ki gandh nahi hoti hai, smell nahi hoti hai, and it is a syrupy liquid. syrupy liquid matlab thoda sa dense hota hai, oily hota hai, water mein soluble hai. the concentrated sulfuric acid is a strong dehydrating agent. dehydrating agent matlab to absorb the water molecule. So sulfuric acid is manufactured by the contact process. Very important question, contact process. Long question आता है examination में. So बात करते हैं हम contact process की. This process involves three main steps. First one is the burning of sulfur or sulfide ores in air to generate SO2. मतलब पहले step में sulfur oxygen से reaction करेगा और SO2 का formation होगा. इन द सेकेंड स्टेप कन्वर्जन होगा SO2 का SO3 में, यानी सल्फर डाइऑक्साइड विल कन्वर्ट टू सल्फर ट्राईऑक्साइड बाय द रिएक्शन. फॉर दिस स्टेप अ कैटलिस्ट इज रिक्वायर्ड, दैट इज V2O5, एंड कंडीशंस आर आल्सो देयर. चिल्ड्रन रिमेंबर द थिंग, दैट इज द सेकेंड स्टेप हेयर इज द की स्टेप फॉर कॉन्टैक्ट प्रोसेस. Now the third one is the absorption of sulfur trioxide SO3 in H2SO4. अभी आपने पढ़ा पीछे कि H2SO4 इज़ अ डिहाइड्रेटिंग एजेंट, तो एब्जॉर्प्शन जो है SO3 का वो होगा H2SO4 के थ्रू, और यू विल हैव ओलियम. ओलियम द फॉर्मूला इज H2S2O7. दिस ओलियम रिएक्ट विद वाटर टू गिव यू सल्फ्यूरिक एसिड. Now we are having the reactions here. First step, as you know, sulfur react with oxygen, you will have SO2. The second step, when SO2 react with oxygen molecule, you will have SO3. The third step, when SO3 again absorption hoga SO3 ka with the H2SO4, you will have oleum H2S2O7. And as I told you, this oleum will react with water, then you will have two molecules of sulfuric acid, that is two of H2SO4. Very important reactions, must write in the copy and learn it properly. Okay, here we are having a flow diagram. You can see the flow diagram here. See my cursor, as I think you can see it properly. Air, that is the oxygen, react with sulfur. When air and sulfur react in the combustion furnace, you will have sulfur dioxide, sulfur and oxygen, sulfur dioxide. Again, this sulfur dioxide SO2 react with the air, that is the oxygen, in presence of V2O5, vanadium oxide, vanadium pentoxide catalyst. At a temperature 450 degree centigrade, ये आपको याद रखना है 450 degree centigrade, you will have sulfur trioxide, that is SO3. This SO3 react with the concentrated sulfuric acid H2SO4 and SO3, you will have oleum, oleum H2S2O7. This oleum react with water, you will have sulfuric acid. अगर आप इस flow diagram को अपनी copy में बनाते हैं exam time में, you will have good marks. Now this is the complete diagrammatic representation of contact process. आप exam के chart के लिए भी इसका formation कर सकते हैं. Here is a container in which the sulfur are placed. Air is pipe के through enter करेगी. This is called the sulfur burner. यहाँ पर sulfur and oxygen react करेंगे, तो impure SO2 and O2 will go through this dust precipitator, जहाँ से dust remove हो जाएगी, and you will have pure SO2 and O2 will react, you will have SO3. यहाँ पर SO2 का formation हो जाएगा, but ये impure है, तो ये dust precipitator में जाएगी, जहाँ से dust remove हो जाएगी, you will have SO3. यहाँ पर water का spray है, यानी कि उसको cleaning की जाएगी. क्लीनिंग करने के बाद इसको हम डिहाइड्रेटिंग चैम्बर में लेके जाएंगे, क्योंकि क्लीनिंग करने से उसमें वाटर मॉलिक्यूल्स ऐड हो गए होंगे,
और डिहाइड्रेटिंग चैम्बर में जो कि डिहाइड्रेटर हमने यूज़ किया है, ड्राइंग एजेंट जो हमने यूज़ किया है वो है कंसंट्रेटेड H2SO4। ये H2SO4 वाटर मॉलिक्यूल्स को एब्जॉर्व कर लेगा एंड यू विल हैव SO3, यानी कि जो SO2 और O2 का कॉम्बिनेशन है वो अब ड्राई हो चुका है ड्राइंग एजेंट के साथ, यानी पानी के मॉलिक्यूल जो भी वाटर मॉलिक्यूल हैं वो रिमूव हो चुके हैं। इस पाइप के थ्रू आर्सेनिक प्यूरीफायर कंटेनर में जाएगा जहाँ पर फेरिक ऑक्साइड है, जिलेटिनस हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड है। एक्चुअली होता क्या है, पहले फेरिक ऑक्साइड का यूज़ करते थे, फेरिक ऑक्साइड ही है जिसको हम Fe का 2 ऑक्साइड है उसको हम विट्रियोल कहते हैं, ग्रीन विट्रियोल, इसके थ्रू ही हम बनाया करते थे पहले, कॉन्टैक्ट प्रोसेस में यूज़ करते थे एज अ कैटलिस्ट, इसीलिए हम सल्फ्यूरिक एसिड को ऑयल ऑफ विट्रियोल भी कहते हैं। फेरिक ऑक्साइड पहले यूज़ करते थे लेकिन बाद में पता चला कि उसमें आर्सेनिक की इम्प्योरिटीज़ होती हैं, उनको प्यूरीफाई करना पड़ता है, तो जिसकी वजह से बाद में V2O5 का यूज़, सिंपली V2O5 यूज़ करके भी उसको बनाया जा सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। फिर ये एक कैटालिटिक कन्वर्टर है जहाँ पर आपका SO2 से कम्प्लीटली कन्वर्जन हो जाता है SO3 में। अभी हमारा SO3 कहीं कन्वर्ट नहीं हुआ, बस इसकी ड्राइंग और इसकी सफाई ये सब चल रही थी। अब हमने V2O5 के साथ इसका कॉन्टैक्ट किया एंड यू विल हैव SO3। दिस SO3 विल एब्जॉर्ब इन दिस चैम्बर। इस चैम्बर में क्या प्रेजेंट है, कंसंट्रेटेड H2SO4 का हम ऊपर से स्प्रे कर रहे हैं। ये SO3 और H2SO4 आपस में रिएक्ट करेंगे और आपको मिलेगा ओलियम H2S2O7। यहाँ तक आपको ये प्रोसेस दिखाना है। ओलियम के आगे आप जानते हैं वाटर से रिएक्शन कराएंगे और आपको 2 मॉलिक्यूल मिल जाएंगे H2SO4 के। नाउ वी आर हैविंग अ क्वेश्चन, ये NCERT बुक से लिया है। राइट द कंडीशंस टू मैक्सिमाइज यील्ड ऑफ H2SO4 बाई कॉन्टैक्ट प्रोसेस। कौन कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनकी वजह से कॉन्टैक्ट प्रोसेस में ऐसी कौन सी कंडीशन है जिनके थ्रू हम H2SO4 की यील्ड ज़्यादा ले सकते हैं, यानी कि उसका प्रोडक्शन ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि कॉन्टैक्ट प्रोसेस में 3 स्टेप होते हैं, तो जो सेकेंड स्टेप है मैंने कहा था की स्टेप है, तो ऐसे ही कुछ आंसर यहाँ लिखा हुआ है कि द सेकेंड स्टेप इज़ द की स्टेप। इसमें हो क्या रहा था, जब आपका SO2 और ऑक्सीजन रिएक्ट कर रहे थे, आपको पता है SO2 और ऑक्सीजन दोनों ही गैसियस मॉलिक्यूल हैं और जो फॉर्मेशन हो रहा है SO3 का वो भी गैसियस है, यानी कि 2 मोल जो हैं गैसियस के रिएक्टेंट रिएक्ट कर रहे हैं और आपको 1 मोल मिल रहा है किसी गैसियस प्रोडक्ट का। यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, रेशियो हमने लिया 1:1, यानी एक SO2 एक ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा और आपको 2 मोल्स यहाँ पर रिएक्ट करेंगे, 1 and 2, एंड यू विल हैव 1 मोल ऑफ SO3। तो ये रिएक्शन कैसी है, ये एक्सोथर्मिक है और रिवर्सिबल भी है। तो इन अकॉर्डेंस विद द ली चैटलियर्स प्रिंसिपल जो आपने क्लास 11 में पढ़ा था, उस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग अगर हमें मैक्सिमम अमाउंट में गैस चाहिए, कोई भी गैस चाहिए, तो गैस के लिए 2 कंडीशन होती हैं कि टेम्परेचर लो होना चाहिए और प्रेशर हाई होना चाहिए। अगर प्रेशर हाई है तो वो गैस आप उसको स्टोर कर सकते हैं, और अगर उसका टेम्परेचर लो है तो वो गैस लिक्विफाई नहीं होगी। तो यहाँ पर आपको इसीलिए मैंने कहा था कि आप टेम्परेचर लर्न करिएगा, तो टेम्परेचर हो जाएगा 400 टू 450 डिग्री सेंटीग्रेड। प्रेशर इज़ 1 to 2 एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड द कैटलिस्ट इज़ V2O5। वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप इट इज़, यू विल हैव सल्फर ट्राईऑक्साइड, राइट। टेम्परेचर बहुत कम भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर अगर बहुत अगर आप कम, आप इससे ज़्यादा कम टेम्परेचर लेते हैं तो रेट ऑफ़ रिएक्शन कम हो जाता है, तो हमें रेट ऑफ़ रिएक्शन भी सही रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं H2SO4 के यूजेस की। यूजेस क्या क्या हैं, मैन्युफैक्चर ऑफ फर्टिलाइजर्स, फर्टिलाइज़र बनाने के काम आता है, पेट्रोलियम की रिफाइनिंग करता है, पिगमेंट्स, पेंट्स, डाइस्टफ्स, इन सब के इंटरमीडिएट की तरह मैन्युफैक्चर में वर्क करता है। डिटर्जेंट इंडस्ट्री में इसका यूज़ है, मेटलर्जिकल एप्लीकेशंस है, मेटलर्जी समझते हैं ना, प्योरीफिकेशन ऑफ मेटल, गैल्वेनाइजेशन है, तो इन सब में इसका यूज़ है। स्टोरेज बैटरीज, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, स्टोरेज बैटरीज में इसका यूज़ होता है, जो आपकी कार में बैटरी लगी रहती है, जो आपके इन्वर्टर में बैटरी लगी रहती है, उसके अंदर जो फिल होता है एसिड, दैट इज़ द H2SO4। 98% H2SO4 कार की बैटरी में यूज़ होता है। और इन द मैन्युफैक्चर ऑफ नाइट्रोसेल्युलोज प्रोडक्ट्स, वहाँ पे यूज़ होता है, एंड ऑल्सो यूज़ एज अ लेबोरेटरी रिएजेंट। तो चिल्ड्रेन, आज के वीडियो में इतना ही, थैंक यू सो मच, मस्ट सब्सक्राइब दिस चैनल, लाइक एंड शेयर द वीडियो, थैंक यू एवरीवन।